गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। गुड गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम। We're going to start with another approach to management, which is the quantitative approach to management. You must have seen it in your module. After, switch on your cameras, everyone. Which was the first approach that we did? Quickly, take a recap of this chapter. The first approach. Classical, ma'am. What were the theories in classical? Scientific, administration, behavioral. Behavioral. Bureaucratic. Yes. Next. Now you keep quiet, I'll ask someone else. Shreya? Yes, ma'am. What came after classical approach to management? The next approach was? Switch on your cameras, everyone. Yes, Shreya? कैसे कैसे होगा, क्लास आगे बढ़ता जाएगा और पीछे तुम लोग भूलते चले जाओगे, एक बार भी रिवाइज नहीं करते हो। बिकॉज आई एम नॉट आस्किंग यू द थ्योरीज, व्हाट इज देयर इन द थ्योरी, आई एम आस्किंग यू व्हाट डिड यू स्टडी। यू पीपल डोंट इवन रिमेम्बर दैट, तो आगे कैसे समझ में आएगा किसके बाद क्या आया और किसका कॉन्सेप्ट बाद में आया, तो पहले से कंपेरिजन करोगे कैसे? How do you think we are going to proceed like this with the classes? This is why, and if you keep studying like this, आप assignment नहीं बना सकेंगे, क्योंकि आईमा का जो assignment होता है वो काफी line by line तुम्हारे book से ही पूछता है, तुम्हारे module से ही पूछता है। So the one who has studied the assignment studied the module properly will be able to solve assignment. This was the first time and you had not covered your syllabus, that is why I helped you this much. The rest of you, switch on your cameras. Aditi? You're Aditi, right? Aditi Kumari? Yes, ma'am. You tell me. Switch on your camera first. Yes, ma'am. And tell me, which was the approach that we followed to management after the classical approach? Humanization, neoclassical approach. Okay. After that? Behavioral theory approach. Okay.
System approach. Wait, system approach I haven't taught you yet. If you have studied, it's good. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Vishnu? Vittu Kumar? Yes, ma'am, yes. आप बताइए न्यू क्लासिकल अप्रोच में कौन सी थ्योरी पढ़े थे? सिर्फ थ्योरी का नाम बताइए. न्यू क्लासिकल अप्रोच में दिस थ्योरी इज गिवन बाय एल्टन मायो. इन दिस थ्योरी न्यूट्रॉन एक्सपेरिमेंट बाय एल्टन मायो. ओके. आफ्टर दैट वी केम टू बिहेवियरल साइंस अप्रोच. राइट. In behavioral science approach, see, these things are very basics. Repeatedly, I am telling you, there is no escape. आप PGDM कर रहे हैं, पास होने के लिए पढ़ना है, तो ठीक है, कोई बात नहीं है. लेकिन अगर कुछ करने के लिए पढ़ना है, तो this attitude won't help. Approaches to management is something that will lay the foundation for you, for your entire management, for your entire management course. बिकॉज यू आर नॉट गोइंग टू अंडरस्टैंड. ओबी में बहुत सारा थ्योरी है जो आपको पढ़ना है. अभी अप्रोचेस नहीं समझोगे किस अप्रोच में क्या है, उस वक्त हम फिर से इतना रिपीट नहीं करने वाले. बिकॉज यू हैव अ वास्ट कोर्स. सो एटलीस्ट जस्ट, और याद करने का सबसे अच्छा तरीका यही होता है कि एवरी क्लास के बाद कितना होता है, 50 मिनट 55 मिनट के क्लास में बहुत ज्यादा तो पढ़ाई नहीं होती है. इतनी तो इतनी ही होती है कि 20 मिनट आप घर में रिवाइज कर लीजिएगा, 15-20 मिनट यू विल बी रेडी फॉर द नेक्स्ट क्लास, दैट्स इट. इस तरीके से पाइल अप भी नहीं होगा. यू हैव योर एग्जाम्स आल्सो, राइट? यस यस मैम. व्हेन इज इट शेड्यूल्ड? 10th of February. 10th of February, नॉट टू फार, राइट? So the first approach to management was the classical approach to management, where the system was, where the organization was considered as a closed system. It had nothing to do with the external environment. Okay. And it considered that everything that's the as an approach. Meri awaaz nahi. All approach to management has everything to do within the organization. It had no contact from the external environment. Second, we had neoclassical approach, where in classical approach, people were treated as machines. Scientific management theory, the father of scientific management theory, F.W. Taylor, he said that people, his way of management was such that he treated people as machines. This was the exact reason why it was so condemned and criticized, and it was corrected to a great extent in neoclassical approach to management, where there were talks about human relations in the organization, that people are a part of social system. Okay, and because people are a part of social system, they need people, they need other people to, you know, to mix up, and this has a reflection in their productivity also. This was shown by Hawthorne experiment conducted by Elton Mayo. There we studied the importance of informal groups, relay assembly, test room vagera jo experiment tha usko fir se jaake padhiyega, and then you will come to the conclusion that even when the external factors were removed, the productivity still rose. This was the reason that there could not be established any concrete decision about productivity and other factors. So the informal grouping and the compliance of human needs was one factor that was considered to be raising productivity then. Next we had in behavioral science approach, which was the last class. In behavioral science approach, we studied that, what we studied, that all human beings are driven by different kinds of needs in the organization, and that the organization must understand the fact that the dynamism of human behavior is something that needs to be understood in the organization in order to link it
with the productivity. Fine. Now, this approach to management had a great impact on the different researches which were carried out in fields of leadership, in the fields of communication, in the fields of motivation. ये जो behavioral science approach है इसकी बहुत सारी theories है, जैसे इसके जो propounders हैं वो आपको मिलेंगे like Abraham Maslow की need hierarchy theory है. In the last class I told you about Abraham Maslow's need hierarchy theory. Then McGregor की X and Y theory है. Likert का scale है, एक attitudinal scale इन्होंने discover किया था. And there were some other contributors in this regard also. This completely in details, all these theories in details you have to study when you will move towards the organizational behavior side of your module. As of now, you understand that motivation ki jo sabse instrumental theory hai, wo behavioral science approach mein di gayi, jo Abraham Maslow ne need hierarchy theory di. Following him, McGregor also propounded his own theory of theory X and theory Y. Now, proceeding from behavioral science approach, we move towards other approach, which is the quantitative approach, which is the systems approach, which is the contingency approach. Now, these approaches, you do not have to get into too much of details. There are no theories in these approach. जितनी theory पढ़नी थी वो theory आपने पढ़ ली. अब theory नहीं है, सिर्फ concept है कि quantitative approach to management में क्या concept है, system approach. Is there any disturbance or the line is clear? Are you getting my voice? Yeah, voice. Please mute yourself, Abhishek. Is it okay now to all of you? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So there are no more theories. There is just more concept. ये concepts ऐसे हैं जो आपको अभी तुरंत बहुत details में समझ में आना मुश्किल है. But as you proceed towards your course, जैसे I don't know if you have any introduction of operation research or not. Operation management का कोई part है आपके course में? Because MBA people have this, you know, people who are doing MBA, they have this operation management in their course. Do you have it too in PGDM course? I think hoga hai kyunki iska syllabus bahut fast hai. Dekha maine syllabus. Syllabus fast hone ka matlab zaruri nahi hai ki wo hoga hi. Fast to alag sense mein bhi ho sakta hai. But you go and check it out. Kyunki agar wo hai. ऑपरेशन रिसर्च अगर है तो वहां पर एक एक पॉइंट जो अभी हम बताने वाले हैं वो आपको शायद थोड़ा डिटेल में पढ़ना होगा, उसका कैलकुलेशन भी करना होता है. बट दिस यू हैव टू स्टडी इन शॉर्ट, ये आपको बस जानना है. रेस्ट हम लोग जितना भी अप्रोच टू मैनेजमेंट पढ़ेंगे, दिस इज गोइंग टू बी अ कॉन्सेप्चुअल थिंग फॉर यू. Fine. Let's say quantitative approach, system approach, contingency approach. Today, in this class, we will start with the quantitative approach to management, right on the heading. In quantitative approach to management, okay, quantitative approach to management is also known as mathematical approach. Ya fir, I'm not making you right. Listen to the class first. Sorry. Quantitative का मतलब क्या समझते हैं आप लोग? मैम quantitative मतलब मैम किसी को क्वांटिटी का फिजिकल एग्जिस्टेंस होता है कि वो किस एक्सप्रेस कर सकते हो
को देखा जा सकता है, कुछ चेक किया जा सकता है। देखो अभी तक हम लोग जो पढ़ रहे थे इसमें आपको क्वांटिटी पता चल रही थी कहीं भी, जिसको भी तुम एक्सप्रेस कर पाओ? थोड़ा बहुत साइंटिफिक अप्रोच टू मैनेजमेंट में, क्योंकि साइंटिफिक अप्रोच टू मैनेजमेंट का तुमको बहुत डिटेल्स नहीं है। उस दिन कोई शायद सोनाली ने पूछा था डिफरेंशियल पीस रेट, यस मैम, वो इंसेंटिव का प्लान है। आई डोंट नो कि तुमको आगे पढ़ना है कि नहीं, आई जस्ट टेक अ लुक एट योर सिलेबस। तो उसमें तुम लोगों को थोड़ा कैलकुलेशन बताएंगे, क्लास में बनवाएंगे भी, तो उसके वो है थोड़ा सा साइंटिफिक अप्रोच टू मैनेजमेंट में है। दूसरी बात, उसमें थोड़ा सा वर्क एंड मोशन स्टडी है, क्योंकि उसमें साइंस है इसलिए थोड़ा क्वांटिटेटिव अप्रोच दिखता है। बट इफ यू टेक अ लुक एट ह्यूमन रिलेशंस अप्रोच, ये सब तो थ्योरीज थी। द कंक्लूजन विच वॉज बेस्ड ऑन थ्योरी, लेकिन जो क्वांटिटेटिव अप्रोच टू मैनेजमेंट है, दिस बिलीव्स क्लास इज वेरी डिस्टर्ब टुडे नेटवर्क, ओके, दिस थ्योरी बिलीव्स दैट, ये अजम्पशन है क्वांटिटेटिव अप्रोच का, कि अगर मैनेजमेंट एक लॉजिकल प्रोसेस है, इफ मैनेजमेंट इज अ लॉजिकल प्रोसेस, व्हाई इज इट लॉजिकल, बिकॉज the major part of managing something involves decision making skills, right? It involves decision making skills. If it is a logical approach, then it can be put into reasoning. You can reason it, you can question it, you can frame it under mathematical approach, and then you can find solution to it, which can help you basically in making decisions for the organization. Okay, this will help you in making decision for the organization. क्वांटिटेटिव अप्रोच टू मैनेजमेंट को ऑपरेशन रिसर्च भी बोला जाता है, ऑपरेशनल मैनेजमेंट, इसीलिए मैंने आपसे पूछा कि आपके कोर्स में है कि नहीं, और वहां बहुत डिटेल्स में एक एक जो इसमें है वो पढ़ना होता है। मैम लिटिल बिट दिया हुआ है, यस लिटिल बिट दिया हुआ है, थोड़ा सा इसमें, इसमें पीजी प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट में ना, यस मैम, नहीं नॉट प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट, ये तो हम तुमको बता देंगे proper, you have a subject or not? Maybe no ma'am, semesters no ma'am, isme nahi bhi hoga to bhi. So in operation management, which is also known as mathematical approach, or this is also known as management science approach, this believes extrapolating the data, making it logical, and then finding solution that will help the organization or that will help the managers in taking decisions for the organization. Basically, it is about the use of mathematics. ठीक है? Probability नाम सुना है chapter का? Yes ma'am, हम लोग का पढ़ाई भी वही है. Probability, using a lot of other mathematics प्लस स्टेटिस्टिक्स, स्टेटिस्टिक्स का बहुत यूज है इसमें, सो दैट कि यू कम आउट विथ अ लॉजिकल अप्रोच, यानी आप कैलकुलेट कर रहे हैं जो प्रॉब्लम है उसको मैथमेटिकल मॉडल्स की तरह प्रोजेक्ट कर रहे हैं, एंड देन यू फाइंडिंग अ लॉजिकल अप्रोच टू अराइविंग एट अ कंक्लूजन, दैट कंक्लूजन विल हेल्प यू टेक डिसीजन फॉर योर ऑर्गेनाइजेशन। जैसे देखो बहुत सारी थ्योरीज है इसमें, जैसे तुम लोगों को ये पता है कि फोरकास्टिंग क्या होती है? नो मैम, सिर्फ पहले मैम वेदर फोरकास्टिंग नहीं सुने हो? यस वेदर फोरकास्टिंग थोड़ा बहुत है, बताता है व्हाट इज फोरकास्टिंग, टेल मी, फोरकास्ट करना मतलब क्या होता है, एकदम एक जनरल टर्म में बोलो। प्रेडिक्ट करना मैम, प्रेडिक्ट करना, सिनर क्या लिखा हुआ है? सॉरी समवन वाज सेइंग समथिंग, ठीक है, तो फोरकास्ट करने का मतलब है प्रिडिक्ट करना,
राइट। देखो ये जो कॉन्सेप्ट है क्वांटिटेटिव अप्रोच का, इसका कॉन्सेप्ट काफी न्यू है। द कॉन्सेप्ट इज न्यू, लाइक इसका इंट्रोडक्शन हुआ था वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे, बट वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे दिस हैड अ मेजर इम्पैक्ट ऑन सॉल्विंग मिलिट्री ऑपरेशंस एंड मिलिट्री प्रॉब्लम्स। सो बेसिकली दिस वॉज समथिंग विच बिकेम मोर फेमस ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू। एक एक्स्ट्रा तुमको नॉलेज हम ये दे देते हैं कि क्वांटिटेटिव अप्रोच के कारण, क्वांटिटेटिव अप्रोच, सत्यम यू आर इन क्लास, प्लीज कीप दिस रिमेम्बर्ड, ओके, मोर सो बिकॉज यू आर सीआर ऑफ द क्लास। नाउ क्वांटिटेटिव अप्रोच का कंट्रीब्यूशन ये है कि आगे तुम बहुत सारी थ्योरीज पढ़ोगे जो वर्ल्ड वॉर टू के बाद कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ, ठीक है, वर्ल्ड वॉर टू के बाद बहुत सारा कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ। दीज कॉन्सेप्ट्स लाइक टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, इसमें भी क्वांटिटेटिव अप्रोच है। टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट ये जापान का कॉन्सेप्ट है। काइजन, काइबान, जस्ट इन टाइम टेक्नोलॉजी, जस्ट इन टाइम टेक्नोलॉजी क्या थी कि ये इन्वेंट्री के स्टॉक को, एक्सेस इन्वेंट्री रखने की वजह से जो कंपनीज को नुकसान होता था उसको रिमूव करने के लिए, सब एक एक क्लास का पूरा लेक्चर है, ये बड़ा बड़ा टॉपिक है तो हम बस नाम बता देते हैं, जस्ट इन टाइम टेक्नोलॉजी और ऐसी बहुत सारी टेक्नोलॉजी जो तुम आगे पीजी डीएम के कोर्स में पढ़ोगे। दीज टेक्नोलॉजीज वर द गिफ्ट्स ऑफ सेकेंड वर्ल्ड वॉर, आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर, जब रिसरेक्ट कर रही थी दुनिया की इकोनॉमी, जापान का क्योंकि बहुत नुकसान हुआ था तो उसने अपना मार्केट और मैनेजमेंट को इम्प्रूव करने के लिए ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजीज लाई। क्वांटिटेटिव अप्रोच सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे, क्वांटिटेटिव अप्रोच सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे ज्यादा फेमस इसलिए भी हुई क्योंकि देयर वाज अ लॉट ऑफ मैथमेटिकल कैलकुलेशंस एंड मैथमेटिकल प्रोजेक्शंस बीइंग डन, एंड द सेकेंड थिंग इज दैट देयर वाज डिस्कवरी ऑफ, देयर वाज इन्वेंशन ऑफ कंप्यूटर्स। कंप्यूटर्स के फॉर्म में भी, आईटी के फॉर्म में भी अगर आपको मेजर डिस्कवरी मिली तो आप देखिएगा कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद इसने क्वांटिटेटिव अप्रोच को और ज्यादा बेहतर तरीके से हेल्प करने, और ज्यादा बेहतर तरीके से इम्प्रूव करने में, राइज करने में मदद की। फाइन, नाउ दिस इज द इंट्रोडक्शन दैट इट स्टार्टेड ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर वन, बट इट वॉज ओनली ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू दैट दिस अप्रोच was more highlighted। आज के डेट में, करंट सिनेरियो में क्वांटिटेटिव अप्रोच का बहुत ज्यादा यूज है मैनेजमेंट में, बहुत ज्यादा। कोई भी ऐसा फील्ड नहीं है जिसमें क्वांटिटेटिव अप्रोच इज नॉट अप्लाइड। फॉर एग्जाम्पल क्वांटिटेटिव अप्रोच इकोनॉमिक्स की अगर तुम बात करो तो इकोनॉमिक्स में डिमांड एंड सप्लाई फोरकास्ट करने में, ये सब आगे पढ़ोगे। देखो ये कोर्स के जस्ट स्टार्टिंग पे हो तुम तो अभी समझ में नहीं आएगा। माइक्रो इकोनॉमिक्स भी अभी तुम लोगों का जस्ट स्टार्ट हुआ है, गाइस, राइट? यस मैम, डिमांड सप्लाई चल रही है, चल रहा है ना, तो डिमांड सप्लाई फोरकास्ट करने में और भी चीजें फोरकास्ट करने में देयर इज अ लॉट ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन, देयर इज अ लॉट ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन फ्रॉम क्वांटिटेटिव अप्रोच टू मैनेजमेंट। फॉर एग्जाम्पल अगर तुम लोग लिखना चाहते हो अलग से तो ये लिख लो, बिकॉज आई थिंक दिस इज नॉट इन योर मॉड्यूल एंड यू विल नॉट गेट इट। एग्जाम्पल में लिख लो कहाँ कहाँ यूज होता है, राइट डाउन। टाइम सीरीज एनालिसिस, ये सारे टूल्स हैं क्वांटिटेटिव अप्रोच टू मैनेजमेंट के। टाइम सीरीज एनालिसिस, सेकेंड रिग्रेशन एनालिसिस, सेकेंड में क्या बोले मैम, रिग्रेशन एनालिसिस, रिग्रेशन एनालिसिस से क्या किया जाता है, देखो ऑर्गेनाइजेशन अपना डिमांड फोरकास्ट करती है ना,
जैसे मान लो कि टेक्सटाइल की ही कोई कंपनी है या स्वेटर की कोई कंपनी है या स्टील की कोई कंपनी है, किसी भी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज जो भी तुम इमेजिन कर लो, ठीक है। जैसे ये कैसे कंपैरिजन होता है कि पहले क्वार्टर में कंपनी की कंपनी का डिमांड इतना था और वो गिर गया डिमांड या बढ़ गया लास्ट क्वार्टर से, ये कंपैरिजन आप कैसे करते हैं? अ लॉट ऑफ स्टैटिस्टिकल टूल गोज इनटू मेकिंग दिस कंपैरिजन, ओके। लॉट ऑफ टूल्स गेट इनटू, और ये क्वांटिटेटिव अप्रोच है। जैसे रिग्रेशन एनालिसिस बहुत बड़ा चैप्टर है, इसको इसका बहुत बड़ा यूज किया जाता है डिमांड को फोरकास्ट करने में। उसके अलावा भी बहुत सारा है, जैसे कि मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम MIS, ये तुम लोगों का शायद थोड़ा सा इंट्रोडक्शन होगा। प्लीज म्यूट योरसेल्फ, हूएवर्स माइक इज नॉट म्यूट। ओके, तो डिमांड एंड सप्लाई फोरकास्ट, या कंपनी का क्या फोरकास्ट होगा अगले साल, कंपनी कैसे मैन्युफैक्चरिंग के लिए प्रिपेयर होती है, बाय फोरकास्टिंग। फोरकास्टिंग इज वन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ बिजनेस। जब आप ह्यूमन रिसोर्स में भी आएंगे तो मैन पावर प्लानिंग जब की जाती है वहां पे भी क्वांटिटेटिव अप्रोच है, बहुत सारा मॉडल्स है वहां पर मैन पावर प्लानिंग का, जैसे मार्कोव मॉडल और भी मॉडल्स हैं, उसमें आपको फोरकास्ट करते हैं आप, उसी से प्रिपरेशन होता है। तो वहां भी बहुत सारे मैथमेटिकल मॉडल है, इकोनोमेट्रिक मॉडल्स है। तो अभी के लिए बस इतना ही जानो, ये सारे टूल्स हैं जो हेल्प करते हैं। किसी मॉल में एक टाइम पे कितने लोग आएंगे एक साथ, तो वहां का मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए। बहुत बड़ी मॉल है, मान लो मुंबई वगैरह का मॉल है, बहुत बड़ा मॉल है, एक टाइम पे कितने लोग के रहने की प्रोबेबिलिटी है, इन चीजों का कैलकुलेशन, ट्रैफिक का कैलकुलेशन, ये सब किससे होता है, क्यूइंग थ्योरी से होता है। लीनियर प्रोग्रामिंग इज अनदर थिंग विच इज अ टूल ऑफ क्वांटिटेटिव अप्रोच, यानी मैथ्स और स्टैटिस्टिक्स का यूज करके जब डिसीजन मेकिंग को आसान बनाया जाता है, दिस इज नोन एज क्वांटिटेटिव अप्रोच टू मैनेजमेंट। और इसका कहाँ कहाँ यूज है, जैसे कुछ टर्म्स है, वो टर्म्स हम तुमको बताते हैं। जैसे CPM, CPM कहते हैं क्रिटिकल पाथ मेथड को। ये ऑपरेशन रिसर्च अगर तुम्हारा होगा टॉपिक आगे आने वाले सेमेस्टर्स में, तो वहां तुमको डिटेल में पढ़ना ही होगा और कैलकुलेशन भी बनाना होगा। CPM कहते हैं क्रिटिकल पाथ मेथड को। जैसे प्रोडक्शन लाइन चल रही है, यहां बैठ के समझना बहुत आसान है कि हम कहते हैं कि प्रोडक्शन लाइन चल रही है, सुपरवाइजर को ऐसा करना चाहिए, उसको वैसा करना चाहिए। बट से फॉर एग्जाम्पल कि वोक्सवैगन की कार बन रही है, ठीक है, कार बन रही है, तो आप ये समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी प्रोडक्शन लाइन चलती है उसकी। एंड दे हैव अ फिक्स्ड टारगेट कि मुझे जून में इतना मार्केट में उतार देना है, जुलाई में इतना उतार देना है, जो हमारे देर आर सो मेनी कैलकुलेशंस दैट गोज इनटू इट, यू अंडरस्टैंड इट। इतनी बड़ी कॉम्पिटिटिव कंपनीज है ये सब। तो अगर इसका प्रोडक्शन लाइन डिले होता है तो क्या वो अपना टारगेट अचीव कर सकता है? नहीं अचीव कर पाता। नो मैम, सेम ऐसा ही होता है। ये इतनी बड़ी बड़ी प्रोडक्शन लाइन होती है, जैसे स्टील प्लांट है, ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्री है, इसकी प्रोडक्शन लाइन इतनी बड़ी होती है कि अगर उसमें से कि उसको प्रॉपर रूप से चलाने के लिए क्या किया जाता है कि जो प्रोडक्शन का एक्टिविटीज होती है उसको आइडेंटिफाई किया जाता है कि ये एक्टिविटी होनी है, उसके बाद ये जैसे असेंबलिंग, ठीक है, असेंबलिंग एक एक्टिविटी है, उसके आगे एक एक्टिविटी है, स्टील में गैल्वेनाइज एक एक्टिविटी है जिसपे जिंक का कोटिंग चढ़ाया जाता है। इस तरीके से बहुत सारी एक्टिविटीज को आइडेंटिफाई किया जाता है और डिटरमिन किया जाता है कि इसमें से क्रिटिकल पाथ कौन सा है। क्रिटिकल पाथ मतलब वो पाथ जिसके डिले होने से पूरा प्रोडक्शन ही डिस्टर्ब हो जाएगा और डिले हो जाएगा, उसको कहते हैं क्रिटिकल पाथ। वैसे क्रिटिकल पाथ को आइडेंटिफाई किया जाता है और उसके बाद जो प्रोडक्शन का लाइन है कोशिश की जाती है कि वो उसको डिस्टर्ब ना करे, दिस इज नोन एज CPM। उसके बाद एक वर्ड है, कॉन्सेप्ट है, जिसको कहते हैं PERT, प्रोग्राम इवैल्यूएशन रिव्यू टेक्निक, ठीक है, PERT है। ये सब ज्यादा डिटेल पढ़ना नहीं है, बस सुन लो, मे बी यू विल कीप इट रिमेम्बर्ड।
पर्ट है, जैसे बड़ी बड़ी शिप्स बनती है, मालूम है ना? अब शिप तो एक दिन में बनेगी नहीं, क्रूज बनेगी, शिप बनेगी, तो तुम सोच सकते हो कि एक क्रूज या शिप के बनने में कितना ज्यादा प्लानिंग जाता होगा। यस मैम, ठीक है। तो ऐसी ऐसी चीजों की एक्टिविटीज को ब्रेक डाउन किया जाता है और इवेल्युएट किया जाता है क्वांटिटेटिव अप्रोच बहुत सारा यूज करके, स्टैटिस्टिकल मेथड्स यूज करके कि अप्रोच किया जाता है और एक्टिविटीज ब्रेक डाउन करके उसका इवेल्युएशन होता है, सो दैट की एक्टिविटीज अपने टाइम पे खत्म हो, क्योंकि एक एक्टिविटी दूसरे से लिंक्ड होती है, राइट? ठीक है, यस मैम। ऑर्गेनाइजेशन को, जैसे कि किसी ऑर्गेनाइजेशन ने, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, स्टील की फैक्ट्री है, स्टील की इंडस्ट्री है, वो कैसे प्रेडिक्ट करती है कि अगले क्वार्टर में हमें कितना प्रोडक्शन करना है? ये सब फोरकास्टिंग मेथड से होता है, और ये सारे जो मैंने आपको बताए, जैसे टाइम सीरीज एनालिसिस है, रिग्रेशन एनालिसिस है, ये सारी चीजें क्वांटिटेटिव टूल्स हैं जो उसको हेल्प करती हैं। राइट डाउन जस्ट टूल्स, लिख लो, नाम लिख लो। रिग्रेशन एनालिसिस, रिग्रेशन एनालिसिस, रिग्रेशन एनालिसिस, टाइम सीरीज एनालिसिस, रेशियो एनालिसिस, variance analysis, linear programming, time schedule analysis, उसके बाद time series analysis, उसके बाद लिखो ratio analysis। ratio analysis से क्या होता है? ये एक financial ratio होता है जिससे companies जो expert होते हैं वो किसी company का overall health प्रिडिक्ट करते हैं कि उसका, उसमें रिस्क कितना है, उसमें रिवॉर्ड कितना है, उसकी सॉल्वेंसी का कितना चांसेस है। ये बड़े बड़े फैक्टर्स कैलकुलेट होते हैं क्वांटिटेटिव अप्रोच से, रेशियो एनालिसिस लिख लिया। उसके बाद लिखो वेरिएंस एनालिसिस, वेरिएंस, वेरिएंस, वेरिएंस यानी मटेरियल का वेरिएंस, कॉस्ट का वेरिएंस, लेबर का वेरिएंस, तुमने कितना टारगेट सेट किया था और तुम्हारा कितना टारगेट से डिफर कर रहा है, तुम्हारा ओवरहेड कॉस्ट कितना डिफर कर रहा है, ऑल दीज थिंग्स आर काउंटेड बाय वेरिएंस एनालिसिस। इसका पूरा पूरा कैलकुलेशन है, ठीक है? जब फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ोगे जरूर होगा, वहां पर आपको वेरियंस कैलकुलेट करना होगा, सारा न्यूमेरिकल होगा वहां पर। मटेरियल वेरिएंस होता है, कॉस्ट वेरिएंस होता है, लेबर वेरिएंस होता है, ओवरहेड कॉस्ट का एक्सपेंसेस होता है। अभी बस जानो ये वर्ड्स। नेक्स्ट, लीनियर प्रोग्रामिंग, लीनियर प्रोग्रामिंग किसी भी कंपनी के ट्रांसपोर्टेशन में उसको कौन सा रूट लेना चाहिए, प्रोडक्शन की प्लानिंग कैसी होनी चाहिए, ये सबको प्लान करने में मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स यूज होता है लीनियर प्रोग्रामिंग में। नेक्स्ट, सीपीएम, जो अभी तुमको बताएं, क्रिटिकल पाथ मेथड, बहुत ज्यादा यूज होता है ये बिजनेस में। सीपीएम, क्रिटिकल पाथ मेथड, नेक्स्ट पार्ट, पीईआरटी, प्रोग्रामड इवैल्यूएशन रिव्यू टेक्निक, प्रोग्रामड इवैल्यूएशन रिव्यू टेक्निक, नेक्स्ट ब्रेक इवन एनालिसिस, ब्रेक इवन एनालिसिस, क्या होता है ब्रेक इवन, लिखो बताते हैं। ब्रेक, BREAK, ब्रेक इवन, EVEN, एनालिसिस, ब्रेक इवन एनालिसिस। मैम कहाँ पे कंपनी जाके लॉस, नो लॉस नो प्रॉफिट के को ब्रेक इवन, हाँ वही बताने वाले थे। ये ग्राफ से पढ़े आप लोग, ग्राफ ड्रॉ किए हो इसका, ब्रेक इवन एनालिसिस का? मैम ये रिंकेश सर पढ़ा रहे थे, ब्रेक इवन एनालिसिस पूरा पढ़ाए नहीं अभी, स्टार्ट भी नहीं किया। ठीक है, तो पूरा नहीं पढ़ाए, तो जब अभी आगे प्रोसीड करोगे तो ग्राफ ड्रॉ करना होगा। ब्रेक इवन एनालिसिस को ग्राफ से समझा जाता है,
ग्राफ ड्रॉ करना, नो प्रॉफिट नो लॉस का पॉइंट क्या है, वहां प्रोडक्शन कितनी होगी, इसको कैलकुलेट करने में ब्रेक इवन एनालिसिस हेल्प करता है और ये बहुत बड़ा हेल्प होता है ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है, ब्रेक इवन एनालिसिस. नेक्स्ट पॉइंट, क्यूइंग थ्योरी, QUEING, क्यूइंग थ्योरी. क्यूइंग थ्योरी A lot of other, जैसे क्यूइंग थ्योरी किसके लिए हेल्प होती है, ट्रैफिक कैलकुलेट करने में होती है, नंबर ऑफ पीपल एट अ प्लेस एट वन टाइम, जैसे मॉल वगैरह के मैनेजमेंट में क्यूइंग थ्योरी यूज होती है, बैंक में के मैनेजमेंट में कि कितने लोग एक टाइम पे यू नो पॉसिबली रह सकते हैं, ऑल दीज थिंग्स. ये जो टाइम सीरीज एनालिसिस है, रिग्रेशन एनालिसिस है, ये सब तुम इकोनॉमिक्स में पढ़ोगे. बोलो, क्विंग थ्योरी एक तरह का अटेंडेंस थ्योरी हो गया क्या, मतलब कितने बनने, कितने आदमी या अटेंडेंस थ्योरी नहीं, ये कैलकुलेट किया जाता है कि ट्रैफिक मैनेजमेंट में किसी शहर का ट्रैफिक मैनेजमेंट होने वाला है, करने की बात हो रही है, या फिर नंबर ऑफ पीपल हु कैन बी प्रेजेंट इन द मॉल एट अ टाइम, तो पूरे ऑर्गेनाइजेशन का मैनेजमेंट करने के लिए वी यूज क्यूइंग थ्योरी या वेटिंग लाइन थ्योरी भी बोला जाता है इसको, ठीक है. पॉपुलेशन को मेजर करने में, पॉपुलेशन को मेजर करने के लिए क्यू मतलब क्या होता है, लाइन. सो यू नो व्हेन यू नीड टू कैलकुलेट दिस की नंबर ऑफ पीपल, ये मैनेजमेंट के लिए हेल्पफुल होता है. पॉपुलेशन को सेंसस मेजर से किया जाता है और फिर ऑब्वियसली उसमें भी बहुत सारा स्टैटिस्टिकल टूल्स यूज किया जाता है प्रोजेक्ट करने में. देयर इज लॉट ऑफ नेटवर्क डिस्टर्बेंस टुडे, नो? Yes, ma'am. Yes, ma'am, बहुत. और भी बहुत सारा है वो आपको उतना डिटेल जाने की जरूरत नहीं है. देखो मान लो, और ये परसेंटेज एरर वगैरह भी कैलकुलेट करने में हेल्प करता है प्रोडक्शन में. जैसे कोई प्रोडक्शन मैनेजर है और वो क्वांटिटेटिव अप्रोच से परसेंटेज एरर निकालने की कोशिश कर रहा है, वो परसेंटेज एरर निकाल रहा है और रिपीटेड एरर निकाल रहा है कि बार बार उसके प्रोडक्ट में क्या एरर आ रहा है. इफ ही कैन फाइंड और इफ ही कैन रिव्यू कि बार बार एक ही टाइप का एरर आ रहा है एंड ही कैन यू नो गो बैक एंड रीप्लान हिज प्रोडक्शन, होपफुली करेक्ट किया जा सकता है अगर उसको परसेंटेज एरर के बारे में मालूम चले तो. तो ये बेसिकली प्रोडक्शन और ट्रांसपोर्टेशन डिस्ट्रीब्यूशन में भी, कि किसी कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशन जो चैनल है वो कहाँ से इस्टेब्लिश होना चाहिए ताकि वो बाकी सप्लायर्स को मिनिमम कॉस्ट पे बाकी सारे सप्लायर्स को रीच आउट कर सके. तो ऐसी ऐसी चीजें कंपनी के लिए प्लान करने के लिए भी जो क्वांटिटेटिव अप्रोच है वो हेल्पफुल होता है. ओके, नाउ क्वांटिटेटिव अप्रोच इज वन अप्रोच जिसमें मैथमेटिक्स एंड स्टेटिस्टिकल थ्योरीज का यूज होता है. बट कैन यू टेल मी द डीमेरिट्स, ये तो हम लोगों ने मेरिट्स पढ़ा इस थ्योरी का, बट इजंट देयर ए क्रिटिसिज्म फॉर दिस थ्योरी आल्सो? तुम कुछ सोच सकते हो कोई क्रिटिसिज्म? और हाँ एक बात, लेट मी टेल यू कि ये जो थ्योरी है ये सिर्फ गुड्स के लिए ही नहीं है, नॉट जस्ट फॉर द प्रोडक्शन ऑफ गुड्स, दिस थ्योरी होल्ड्स ट्रू इवन फॉर रेंडरिंग गुड क्वालिटी सर्विसेज. अच्छी सर्विसेज, जैसे बड़े बड़े जितने होटल्स हैं, आप बड़े जितने होटल्स का नाम ले रहे, देयर वाज समवन फ्रॉम होटल मैनेजमेंट इन योर क्लास आल्सो, नो? इज ही हियर इन द क्लास टुडे? नो मैम. नो, जो बड़े होटल्स होते हैं, आकाश नहीं कर रहा हूँ, आकाश कितने दिन से आकाश, his name was आकाश, right? कितने दिन से नहीं है? Since he has interned in good hotels that I can remember, so I wanted him to say, there are many practices which are the result of quantitative approach to management. Hotel industry में भी जो total quality management का concept है, जो बड़े बड़े hotels का नाम ले लो तुम, जैसे Trident है, Shangri-La है, Hyatt है, ऐसे होटल्स में बहुत सारा जो
यू नो प्रैक्टिसेस हैं, दैट इज द आउटकम ऑफ क्वांटिटेटिव अप्रोच टू मैनेजमेंट. टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट है, कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट का कॉन्सेप्ट है, ये सब में क्वांटिटेटिव अप्रोच है. तो आज के बिजनेस में क्वांटिटेटिव अप्रोच का बहुत ज्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन है. बट हैविंग सेड दिस, दिस थ्योरी ऑल्सो कम्स विथ इट्स ओन शेयर ऑफ क्रिटिसिज्म. कैन यू थिंक ऑफ सम ऑफ द क्रिटिसिज्म? मैम मिसलीडिंग. मिसलीडिंग इन व्हाट सेंस? मैम मैथमेटिकल नंबर्स, मैथमेटिकल टर्म्स में. Misleading? No, misleading is not the right word. If you are using this word, please justify. एक वर्ड बोलने से तो काम नहीं चलेगा. Okay, in between, Ajit. Ajit. It's not here. Yes, ma'am, but... Okay. So, quantitative approach का क्या issue होगा? देखो, पहली बात quantitative approach का मतलब है कि तुम उसमें data feed कर रहे हो. Feed कर रहे हो? Mathematical में, mathematics में क्या होता है? हम data feed करते हैं, उस data से बनाते हैं फिर program पूरा या model पूरा? Yes, ma'am. So, your program or your model is just as good as data. Or data... मोर ऑफन देन नॉट लिमिटेड होता है. आपके पास कंप्लीट डेटा होना शायद पॉसिबल ना हो इन मेनी केसेस. दिस इज वन लिमिटेशन. सेकेंड, यू टेल मी, कैन मैथमेटिकल मॉडल्स, जहां हमने ह्यूमन बिहेवियर थ्योरी के बारे में इतनी बात की, तो वहां पर ह्यूमन वॉज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, राइट? Can you tell me कि क्या mathematical models ये predict कर सकते हैं human behavior? No ma'am. No. Human behavior. आप production line से भले ही ये discuss कर सकते हैं, ये decide कर सकते हैं कि कितना production चाहिए इस महीने के लिए, लेकिन if you do not pay attention to the human element involved in the work, you can face another problems which can contradict your अचीवमेंट ऑफ प्रोडक्शन. मान लो कि 5 लाख यूनिट का प्रोडक्शन है एक मंथ के लिए, और आपने ह्यूमन एलिमेंट कैलकुलेट नहीं किया, आपने मैन पावर प्लानिंग ठीक से नहीं की, आपका ह्यूमन ट्रीटमेंट सही नहीं है. देयर कुड बी केसेस ऑफ एब्सेंटिज्म एंड टर्नओवर इन द ऑर्गेनाइजेशन. दीज एब्सेंटिज्म एंड टर्नओवर कैन लीड टू नॉन अचीवमेंट ऑफ योर टारगेट. Right? Right or not? So human element calculate नहीं हुआ है? नहीं हो सकता. नहीं हो सकता है, तो ये भी एक limitation है quantitative approach का. Go back and read this quantitative approach. Right? इसको बहुत डिटेल में नहीं पढ़ना है और आपको समझ में भी नहीं आएगा, लेकिन इतना समझना होगा आपको कि when you use mathematics and statistical models in management to provide the organization with better and faster decision making ability, this is known as quantitative approach. And this approach is very very important in today's time, very very important. Aur jitni baatein, jitne tools maine aapko likhwaye, time series analysis, regression analysis, ratio analysis, cash ratio analysis, linear programming, PERT, CPM, ye sari cheeze aapko dheere dheere jab aap course mein proceed karenge तो आपको कहीं ना कहीं पढ़ना है ही. सो डोंट वरी फॉर दैट. ओके, एक्सक्यूज मी मैम. यस भास्कर. या भास्कर मैम, वो आईमा वाला क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर वाला. ओ भास्कर, ओके ओके, आई विल अरेंज इट, आई विल कीप इट रिमेंबर. ओके सॉरी, आई कंप्लीटली फॉरगॉट भास्कर. वर यू नॉट फ्यू मिनट्स अगो? Oh, you have been there, Akash, the boy from hotel management. And Satyam, did you give question? Did you give that link to the boy who was asking for it? Yes, ma'am. Bhaskar, yes, ma'am. Bhaskar, okay. Go back and read quantitative approach. Yes, ma'am.
राइट ओके मैम